जापान में छत का पानी नीचे निकालने के लिए कई जगह चेन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे रेन चेन कहा जाता है। ये लोहे या तांबे की बनी गोल कड़ियों की एक लंबी सी चेन होती है, जो अलग अलग डिजाइन में भी मिलती है। बारिश होने पर पानी पाइप के अंदर जाने के बजाय इन कड़ियों के सहारे नीचे पहुंचता है। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब पानी इन कड़ियों से होकर नीचे पत्थर पर गिरता है तो उससे एक हल्की सी साउंड निकलती है, जो सुनने में काफी रिलैक्सिंग लगती है। और जहां नॉर्मल पाइप्स की मेंटेनेंस काफी ज्यादा करनी पड़ती है, वहीं रेन चेन लगभग लो मेंटेनेंस होता है। जापान में घर की ब्यूटीफुल डेकोरेशन का हिस्सा भी माना जाता है।